ਇਹ ਸਰ ਜੁੜੀ ਹੋਈ ਆਪਣੀ ਡਾਕਟਰ ਵਾਈਸ ਪਾਲ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਆਫ ਹਾਰਟੀਕਲਚਰ ਫੋਰੈਸਟਰੀ ਇੱਕ ਆਪਣੀ ਪੰਜਾਬ ਐਗਰੀਕਲਚਰ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਔਰ ਸਾਥ ਹੀ ਪਾਲਮਪੁਰ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਤੀਨੋ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਕੋ ਸਾਥ ਕੋਲਾਬੋਰੇਸ਼ਨ ਕਰਨੇ ਕੇ ਲੀਏ ਕਿਉਂਕਿ ਜੰਮੂ ਕੇ ਪਾਸ ਸੇ ਅਗਰ ਦੇਖੇ ਆਪ ਸਾਰਾ ਕੰਡੀ ਏਰੀਆ ਜੰਮੂ ਸੇ ਲੈ ਕੇ ਯੂਪੀ ਕੇ ਬਾਰਡਰ ਤੱਕ ਇਹ ਸਾਰਾ ਏਰੀਆ ਕੰਡੀ ਕਾ ਹੈ ਯੂਪੀ ਯੂਪੀ ਕਾ ਹਰਿਆਣਾ ਕਾ ਇਹ ਸਾਰੀ ਸਟੇਟਸ ਆਤੀ ਹੈ ਇਸਕੇ ਲੀਏ ਬੜੇ ਕੰਡੀ ਏਰੀਆ ਕੇ ਲੀਏ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟਸ ਵੀ ਕੀ ਗਏ ਸਵਾ ਏਰੀਆ ਹੈ ਦੂਸਰੇ ਏਰੀਆ ਸੋ ਮੈਨੀ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟਸ ਬਟ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀਜ਼ ਕੋਲਾਬੋਰੇਸ਼ਨ ਵਾਸ ਵੈਰੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਜੋ ਕਿ ਲੈਕ ਰਹੀ ਹੈ ਐਂਡ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਬੀੜਾ ਉਠਾਇਆ ਦੁਸਾਂਤ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇਸ ਉਮਰ ਮੇਂ ਵੀ 83 ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ ਮੇਂ ਲਗੇ ਰਹਿਤੇ ਹੈ ਸੋ ਮੈਨੀ ਮੀਟਿੰਗਸ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਸੇ ਚਿੱਠੀ ਲਿਖਵਾਈ ਹਮਾਰੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਕੋ ਕਿ ਇਸ ਕੋ ਜੋ ਹੈ ਜੋੜਾ ਜਾਏ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਕੋ ਔਰ ਇਸ ਕੋ ਜੋ ਵੀ ਰਿਸਰਚ ਹੋਈ ਹੈ ਇਸ ਕੇ ਇਸ ਪੱਧਰ ਪੇ ਤੀਨੋ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਕੀ ਕੋਲਾਬੋਰੇਟਿਵ ਸਕੀਮੇ ਹੋ ਔਰ ਜੋ ਵਹਾਂ ਰਿਸਰਚ ਹੋਈ ਇਹ ਏਰੀਆ ਸੇ ਵਾਲੀ ਖਿਲਕਰ ਜੋ ਪਲਾ ਚੌਰ ਕੇ ਪਾਸ ਕਾ ਏਰੀਆ ਸਾਰਾ ਪੰਜਾਬ ਕਾ ਏਰੀਆ ਹੁਸ਼ਿਆਰਪੁਰ ਤੱਕ ਕਾ ਉਸਕੇ ਸਾਥ ਉਸਮੇ ਵੀ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਕੀ ਜਾਏ ਔਰ ਯਹਾਂ ਜੋ ਰਿਸਰਚ ਹੋਈ ਇਨ ਏਰੀਆਜ਼ ਕੀ ਉਹ ਪੂਰੀ ਕੀ ਤੋ ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਬੀੜਾ ਉਠਾਇਆ ਹੈ ਡਾਕਟਰ ਸੁਭਾਸ਼ ਏਰੀਆ ਐਗਰੀਕਲਚਰ ਐਡੀਸ਼ਨਲ ਰਿਸਰਚ ਸਮਰਾਲਾ ਇਸ ਦੇ ਸਮਰਾਲਾ ਸਮਰਾਲਾ ਕੇ ਵੀ ਕੇ ਲਗਾ ਹੋਇਆ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਬੜਾ ਜੁੜਾ ਹੋਇਆ ਹੈ ਤੋ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਰ ਮੈਂ ਵੀ ਥੋੜਾ ਇਸ ਦੇ ਸਾਥ ਜੁੜਾ ਰਹਾ ਤੋ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜੋ ਕੁਛ ਕੀਆ ਹੈ ਇਹ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਹੈ ਪਰ ਇਸ ਕੋ ਇੱਕ ਰੂਪ ਦੇਣਗੇ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਰੂਪ ਮੇ ਦੇਣੇਗਾ ਆਈ ਐਮ ਸ਼ੋਰ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਡਾਕਟਰ ਪਰਵਿੰਦਰ ਕੌਸ਼ਲ ਜੈਸੇ ਜੋ ਇੱਕ ਕਰਮਠ ਵਾਇਸ਼ਾਂਸਲ ਹੈ ਇਸ ਕੋ ਬੀੜਾ ਉਠਾ ਸਕਤੇ ਹੈ ਇੱਕ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਬਣਾ ਸਕਤੇ ਹੈ ਔਰ ਐਸੀ ਐਨ ਜੀ ਓ ਜੈਸੇ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਜੈਸੇ ਲੋਗ ਹੈ ਇਹ ਵੀ ਜੁੜੇ ਔਰ ਉਸ ਕੋ ਆਗੇ ਸੇ ਆਗੇ ਬਣਾਇਆ ਜਾਏ ਤੋ ਮੈਂ ਇਨ ਸੇ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰਤਾ ਹੂੰ ਜੋ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਾਮ ਕੀਆ ਦੋ ਤਿੰਨ ਸਾਲ ਮੇਂ ਉਸ ਕੋ ਆਗੇ ਬਣਾਨੇ ਕੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀ ਜਾਏ ਵੀ ਸੀ ਲੈਵਲ ਪੇ ਵੀ ਇਹ ਟੇਕ ਅਪ ਕੀਆ ਜਾਏ ਪੀ ਏ ਯੂ ਮੇਂ ਔਰ ਆਪ ਹੋਗੇ ਔਰ ਵਾਸ਼ਾਂਸਰ ਹਮਾਰੇ ਪਾਲਮਪੁਰ ਵਾਲੇ ਵਾਸ਼ਾਂਸਰ ਦੇ ਤੋ ਆਈ ਐਮ ਸ਼ੋਰ ਵੀ ਇਹ ਇੱਕ ਦਿਨ ਇਹ ਜੋ ਹੈ ਇੱਕ ਫਲੀਭੂਤ ਹੋਗਾ ਇਸਕੇ ਰਿਜ਼ਲਟਸ ਆਏਗੇ ਇਨਕੀ ਛੁਟਪੁਟ ਦੋ ਪੌਦੇ ਯਹਾਂ ਸੇ ਲਾਓ ਚਾਰ ਪੌਦੇ ਯਹਾਂ ਸੇ ਲਾਓ ਇਹਦੇ ਸੇ ਲਾਓ ਇਹ ਸ਼ੁਡ ਬੀ ਔਨ ਏ ਸੌਂਡ ਫੁਟਿੰਗ ਪੇ ਹੋ ਤਾਂ ਕਿ ਜੋ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਜੋ ਮਟੀਰੀਅਲ ਵੀ ਆਏ ਲਗੇ ਵੀ ਔਰ ਉਸਕੇ ਲਈ ਫੰਡਸ ਵੀ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕੀਏ ਜਾਏ ਇੱਕ ਏਜੰਸੀ ਹੋ ਚਾਹੇ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਕੇ ਸਾਥ ਹੋ ਕੋਲਾਬੋਰੇਟਿਵ ਟਾਈਪ ਦੀ ਏਜੰਸੀ ਹੋ ਤਾਂ ਕਿ ਇਹ ਕੰਮ ਠੀਕ ਰੂਪ ਸੇ ਚਲੇ ਧੰਨਵਾਦ ਮੈਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਸਾ ਇੱਕ ਦੋ ਮਿੰਟ ਇਸੀ ਉਪਲਕਸ਼ ਮੈਂ ਬਾਤ ਕਰਨਾ ਚਾਹਤਾ ਹੂੰ ਆਪਸੇ ਅਪੇਕਸ਼ਾ ਹੈ ਕਿ ਆਪ ਸਹਾਈ ਹੋ ਇਸੇ ਉਪਲਕਸ਼ ਮੇਂ ਬਾਤ ਯੇ ਹੈ ਕਿ ਹਮਾਰੀ ਤੋ ਰਿਪੋਰਟ ਵੀ ਸੀ ਹਮਾਰੇ ਡਾਕਟਰ ਢਿੱਲੋਂ ਕੇ ਪਾਸ ਜਾਤੀ ਰਹਿਤੀ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਆਪਕੇ ਮਾਧਿਅਮ ਸੇ ਕੋਈ ਬਾਤ ਡਾਕਟਰ ਢਿੱਲੋਂ ਤੱਕ ਜਾਏ ਤੋ ਗੌਰਵ ਮਹਿਸੂਸ ਹੋਗਾ ਉਨਕੋ ਵੀ ਔਰ ਹਮਕੋ ਅਸਲ ਮੇਂ ਤੋ ਜੇ ਜੋ ਸਕੀਮ ਹੈ ਇਸਕਾ ਸੁਪਨਾ 1992 ਸੇ ਮੇਰੇ ਦਿਮਾਗ ਮੇਂ ਥਾ ਜਬ ਬਾਬੂ ਰਾਮ ਸ਼ਰਮਾ ਜੀ ਵਹਾਂ ਉਪ ਕੁਲਪਤੀ ਥੇ ਵਾਨਕੀ ਵਿਸ਼ਵਵਿਦਿਆਲਾ ਕੇ ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਬਾਤੇਂ ਕਰਤਾ ਰਹਾ ਪਾਲਮਪੁਰ ਮੇਂ ਵੀ ਕਭੀ ਡਾਕਟਰ ਖੋਸਲਾ ਸੇ ਕਭੀ ਡਾਕਟਰ ਤੇਜ ਪ੍ਰਤਾਪ ਸੇ ਕਭੀ ਕਿਸੀ ਸੇ ਕਭੀ ਕਿਸੀ ਸੇ ਤੋ ਅਸਲ ਮੇਂ ਹਮਾਰਾ ਜੋ ਹੁਆ ਨਾ ਅਭਿਆਨ ਸ਼ੁਰੂ ਉਹ 2001 ਮੇਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਫਿਰ ਵੀ ਵਿਧੀ ਵਕਤ ਢੰਗ ਸੇ ਨਹੀਂ ਹੁਆ ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਦੋਵੇਂ ਵਿਸ਼ਵਵਿਦਿਆਲੇ ਨਾ ਮੇਰੇ ਸੰਪਰਕ ਮੇਂ ਰਹੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜੋ ਸਹਿਯੋਗ ਦਿਆ ਜੋ ਉਤਸ਼ਾਹ ਦਿਖਾਇਆ ਮੈਂ ਉਹ ਕਭੀ ਭੁੱਲ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਔਰ ਫਿਰ 2015 ਮੇਂ ਆ ਕੇ ਮੈਨੇ ਆਪਣੇ ਬੀਸੀ ਸਾਹਿਬ ਕੋ ਨਿਵੇਦਨ ਕੀਆ ਕਿ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਜ਼ਮੀਨ ਤਿਆਰ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਆਪ ਉਸ ਮੇਂ ਬੁਆਈ ਕਰਨੇ ਕਾ ਸਮਾਂ ਆ ਗਿਆ ਆਪ ਪੱਤਰ ਲਿਖੇ ਤਬ ਡਾਕਟਰ ਵਿਜੇ ਠਾਕੁਰ ਥੇ ਵਹਾਂ ਵਾਈਸ ਚਾਂਸਲਰ ਆਪਣੇ ਸੋਲਨ ਵਾਨਕੀ ਵਿਸ਼ਵਵਿਦਿਆਲੇ ਕੇ ਤੋ ਫਿਰ ਕਾਮ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਔਰ ਪਹਿਲੇ ਜਿਹੜੀ ਮੀਟਿੰਗ ਹੋਈ ਉਹ 27-28 ਫਰਵਰੀ 2015 ਤੋਂ ਹੋਈ ਸੋਲਨ ਸਾਰੇ ਹੈੱਡ ਬੁਲਾਏ ਡੀਨ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਰਿਸਰਚ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਵਿਸਤਾਰ ਸ਼ਿਕਸ਼ਾ ਔਰ ਜਿਤਨੇ ਰੀਜਨਲ ਖੇਤਰੀ ਅਨੁਸੰਧਾਨ ਕੇਂਦਰ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਸਾਰੇ ਬੁਲਾਏ ਨੂਰਪੁਰ ਸੇ ਇੱਧਰ ਧੋਲਾ ਕੁਆਂ ਸੇ ਜਹਾਂ ਜਹਾਂ ਥੇ ਤੋ ਇੱਕ ਸਾਰਥਕ ਇਕੱਤਰਤਾ ਉਹ ਹੋਈ ਹਮਨੇ ਸਭ ਨਿਸ਼ਚਿਤ ਕੀਆ ਕਿ ਕਿਆ ਕਰਨਾ ਕੈਸੇ ਕਰਨਾ ਹੈ ਯਹੀ ਅਸੀਂ ਹਮਨੇ ਨਿਸ਼ਚਿਤ ਕੀਆ ਕਿ ਇੱਕ ਤੋਂ ਦੋਨੋਂ ਪ੍ਰਾਂਤੋਂ ਕੇ ਕੁਦਰਤੀ ਸਰੋਤ ਬਚਾਉਣੇ ਹੈ ਉਹ ਕੈਸੇ ਬਚਾ ਪਾਏਗੀ ਕਈ ਕੁਛ ਜੁੜਾ ਹੋਇਆ ਹੈ ਪਾਣੀ ਕੇ ਉਪਲਕਸ਼ ਮੇਂ ਹਮ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਹੈ ਕੋਈ ਰੋਗ ਇੱਧਰ ਸੇ ਉੱਧਰ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕੋਈ ਉੱਧਰ ਸੇ ਇੱਧਰ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ ਪੌਦੋਂ ਮੇਂ ਵਰਖਸ਼ੋਂ ਮੇਂ ਫਸਲੋਂ ਮੇਂ ਤੋ ਉਨਸੇ ਕੈਸੇ ਉਸਕਾ ਸਮਾਧਾਨ ਕਰਨਾ ਹੈ ਇੱਕ ਪੂਰੀ ਕਲੈਬੋਰੇਸ਼ਨ ਅਨੁਸੰਧਾਨ ਕੀ ਇਹ ਦੋਨ ਪ੍ਰਾਂਤੋਂ ਕੇ ਵਿਚਕਾਰ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਏ ਔਰ ਮੈਂ ਗੌਰਵ ਸੇ ਕਹਿ ਸਕਤਾ ਹੂੰ ਇਸਕੀ ਸਭਸੇ ਬੜੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਜੋ ਹੋਈ ਉਹ ਥੀ 21 ਸਤੰਬਰ 2016 ਕੋ ਊਨਾ ਮੇਂ
दोए जो यूनिवर्सिटीज़ हैं पालमपुर और कृषि विश्वविद्यालय पंजाब, इनके जो साइंटिस्ट हैं हमारे बस्तार क्षेत्र के शिक्षा के निर्देशक भी यहाँ से गए, डॉक्टर सिद्धू, डॉक्टर कंवर भी आए जो डीआर थे वहाँ पालमपुर में, डॉक्टर मेहता जी आए, बड़ा सहयोग किया उन्होंने। जो शेड्यूल जो येलो रस्ट है ना, तबाही मचा देता था पंजाब में, इतना नुकसान किया येलो रस्ट ने। फिर भी सी साहब बोलने लगे कि एक मीटिंग रख लीजिए दोनों प्रांतों के साइंटिस्ट बुला लें, कुछ और जो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट के लिए कुछ अधिकारी बुला लें जो शिवालिक और कंडी क्षेत्र से जुड़े हुए हैं। तो सारा डेटा तैयार किया डॉक्टर साहब, कई कौन कौन सी किस्म जो येलो रस्ट का टकरा कर सकती है, दही बोने की ना उत्साहित किया जाए किसानों को शिवालिक में भी और कंडी क्षेत्र में भी, और फिर उनके लिए समय निश्चित किया जाए कि बुआई एक ही समय हो, ये ना हो लंबा समय चली जाए, कहीं ना कहीं किसी खेत में आ गई है तो दूसरे खेतों में चले जाए। फिर हुआ कि केमिकल फिर कौन कौन से बढ़ गए, अब 2015 से 5 साल हो गए हैं दही रोक दी है शिवालिक तक जहाँ नहीं उतरने दी। और दूसरी बात यह है कि सामग्री का आदान प्रदान भी करने का किया, बहुत सी मैं अपने फार्म की वस्तु अनुसंधान के लिए बाहर जाता रहा सोलन में, और बहुत सारी सामग्री पालमपुर में, ऊना में, कांगड़ा में ले जाके देते रहे लगातार कि आप अनुसंधान का कार्य कीजिए, वहाँ से भी वृक्ष पौधे लेते रहे बहुत सामग्री, हजारों रुपया मैं और डॉक्टर एस सी शर्मा, सुभाष शर्मा ने हमने, मैं डी सी साहब को बेनती करके उनको कोआर्डिनेटर लगवा लिया था स्कीम का, तो उन्होंने बड़ा काम किया। आपके हिमाचल के हैं शायद आपके हजारों रुपया खर्च किया, लेकिन बी सी साहब ने फिर बुलाकर डॉक्टर शर्मा को बोला कि डॉक्टर साहब आप कर रहे हैं हमारे स्टेशनों पर जाके लगा रहे हैं पौधे, सब जो सामग्री ले आते हैं हमारे स्टेशनों पर, जितने कंडी के बुलवाड़ सौंखड़ी है, होशियारपुर है, फिर रोपड़ है, नमाशहर है, पठानकोट है, आप जहाँ लगा रहे हैं खर्चा कर रहे हैं आप यूनिवर्सिटी को लिखो और पैसा यूनिवर्सिटी के तरफ से। पहली बार पिछले साल अखीर में 1 लाख रुपये स्कीम के लिए भेजा, हाँ हाँ मैं पालमपुर से पौधे ले आए हैं, 5-6 स्टेशनों पर लगाए हैं रूट के, जो कुछ थोड़ा ऊंचाई पर होते हैं, मध्यम ऊंचाई पर जो होते हैं। मान लो ये गौरव है कि 20 क्विंटल सरसों लगभग जो जिन्हें क्रांति व्याधि है उत्तर पश्चिमी भारत में GSL-1 जी कनोला जो सरों 20 क्विंटल डॉक्टर सरसों गई है इस बार हमने दे दी है, 10 क्विंटल है कुल्लू साइड मंडी साइड और 10 क्विंटल पालमपुर ऊना और कांगड़ा में, 1-1 किलो के पाक बनाए ने 20,000 किसानों का जो है ना उनके खेतों में गई है, ऐसे तरह कणक के भेज रहे हैं। और हम देखने गए थे सारे ट्रायल लगे हुए, कांगड़ा में गए, ऊना में भी गए, अखरोट में गए, सारे देख कर आए थे। तो अब को हमारे जो इतना शोर मच रहा पंजाब में, गुमराह कर रहे हैं कुछ किसान और कुछ दूसरे लोग, सेब कामयाब हो गया, सेब लगाएं सारे सेब लगाएं, लेकिन हमने अनुसंधान का काम शुरू किया आज से 10-12 साल पहले बुलवाड़ सौंखड़ी में, अभी तक कोई किस्म जड़ी है ना जड़ी अच्छा नतीजा दे सके वो अभी तक नहीं हम ला सके हैं। सोलन में मैं दिया था तो मुझे खुशी हुई, किस्म 2 किस्म सेब की लगी थी, बेमिसाल किस्म कंडा घाट में देख रही है, लेकिन कंडा घाट थोड़ा ऊंचाई पर है, जो सोलन में है जी उसकी क्वालिटी 50% भी रह जाएगी पंजाब में, तो तब भी हमारे लिए प्रदान हो। अन्ना कुछ ठीक नतीजा दे रहा डॉक्टर साहब, अन्ना ये है कि 2 महीने पहले भी आ जाएगा सेब और फिर उसका जैम बना सकते हैं, तो और अपनी जो है ना मन की इच्छा है वो भी पूरी कर सकते हैं। तो एक डॉक्टर साहब जो हम प्रयास कर रहे हैं वो है प्रोसेसिंग सेंटर है, हम बुलवाड़ सौंखड़ी में आपके प्रांत के किसानों को, महिलाओं को वहाँ ट्रेनिंग दे रहे हैं, पंजाब में मशीनी कर दिखा रहे हैं कैसा है, तो हमारे किसान भी उधर जा रहे हैं, हम भी हैं 7 साइंटिस्ट और 3 किसान हम ले गए थे साथ पालमपुर में, वो है प्रोसेसिंग के क्षेत्र। मैं देख रहा हूँ हिमाचल में इतनी सामग्री है लेकिन उसका जो प्रोसेसिंग का नहीं हो रहा, अब तो सारे भारत में ही ऐसी बात है कि 2.5% ना छोटे छोटे देश हैं जो ब्राज़ील है, इंडोनेशिया है, बहुत सारे और देश हैं जो कर रहे हैं 70% से लेकर 85% तक प्रोसेसिंग कर रहे हैं, लेकिन हमारी 2.5% है, तो हम इसको बढ़ा सकते हैं। हमने निमंत्रित कर रहे हैं डॉक्टर साहब हमारे प्राइवेट क्षेत्र में जो संस्थाएं काम कर रही हैं बेमिसाल है, हमने उनको संदेश दिया हमारे किसानों को कि भाई
आप पंजाब के हमारे जो प्रोसेसिंग सेंटर हैं वो कंडी क्षेत्र में सीमा पर हिमाचल और पंजाब, और वहाँ मैली है गांव। पहली बार महिलाओं ने सिर्फ ना 50 किलो फ्रूट और सब्जियां प्रोसेस की, अब 15 क्वांटल रोजाना उनका ना प्रोसेसर्स मेरा सामान है वो वक् वक् देश के भागों में जा रहा है। और फिर इसी तरह सैला में है, इसी तरह रामगढ़ सीकरी है, एक महिला है जिसने उसको विकसित किया और 350 महिलाओं को रोजगार दिया है, जो कंटी और सबालक से जो जड़ी बूटी हैं वो दवाइयाँ बनती हैं, रसूले हैं, आंवले हैं, दूसरी फर्श है उसको ले आपकी करती है। हमारे CM साहब ने निवेदन किया था, हम जाना चाहते हैं, देखना चाहते हैं, 1 करोड़ की उसको अवार्ड देता है उसने। एक बेरोजगार नौजवान तलवाड़े का सामने प्रशिक्षण दिया हमारा जो क्षेत्रीय अनुसंधान बुलवाता हूँ अच्छा पूना ने प्रशिक्षण नहीं दिया, साथ भी दिया, हौसला बढ़ाया, मार्ग दिखाया। वो जो नौजवान है उसकी प्रजाई है जो, वो भी उसको ना बोलती थी आप कुछ करने योग्य नहीं है, नलायक हैं आप। आज उस बेटे का जाने 1.5 किलोमीटर में मशीनों की धड़कन सुन सकते हैं, 300 व्यक्ति काम कर रहे हैं, 150 मर्द, 100 महिलाएं और 50 टेक्नीशियन और मैनेजमेंट के लोग हैं। 20 करोड़ का बिजनेस है, जो आंवला आपके 2 रुपए किलो कोई नहीं था पूछता, वो अब 18-19 रुपए किलो के हिसाब से खरीदने को तैयार हैं आपके किसान आए हमारे पंजाब। और फिर यहाँ की काली गाजर जिसको 2 रुपए किलो में से कोई पूछता, समराड़े में डॉक्टर शर्मा ने कोशिश किया, उन्हें बोलता भी भाई भेज दो पट के उखाड़ के रख देना ट्रक में, हम ही धोएंगे, हम ही सब कुछ करेंगे। तो डॉक्टर साहब ट्रक भेज दिया और 1800 रुपये क्वांटल के हिसाब से, 18 रुपये किलो के हिसाब से चेक आ गया। तो ऐसे ऐसे प्रयास कर रहे हैं, आप कृपा कीजिए, आप भी थोड़ा VC साहब को ये बातें उनके सामने लाएंगे तो फिर एक मेरा लगता है कि दम भर जाएगा इस स्कीम में। और आप तो है ही, आप पर डॉक्टर साहब है डॉक्टर सेवक जी, ये तो मेरे बहुत अजीज हैं पर मैं इनका शुभ चिंतक हूँ, प्रशंसक हूँ। और जब भी कोई किसी पोस्ट खाली होती है ना VC की पंजाब और तो हम दोनों हमने बड़े प्रयास किए, दिल्ली तक पहुंचे राहुल गांधी तक, लेकिन किसी कारण हमारी शाम डॉक्टर ढिल्लो भी रिसेप्टिव हैं और इनकी बात सुनेंगे और आपकी प्रपोजल्स को ये अनोर्स करेंगे।